मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम इंग्लिश में करेंगे साउंड ऑफ ओ। आज हम ओ की साउंड करेंगे। पहले हम डेट डालेंगे 11/8/21। हेडिंग लिखेंगे साउंड ऑफ ओ। ओ का वोवल्स क्या होता है? ओ। ओ से ओकली। ओ से ओकली। अब यहाँ पे देखो, सबसे पहले है ओ टी, ओट। ओ का वोवल क्या है? ओ का फोनिक साउंड क्या है? ओ। और डी का ट, तो क्या बन गया? ओ ट, ओट। अब हम इसके वर्ड्स लिखेंगे। ओ, ओ टी, ओट। पी ओ टी, पॉट। एच ओ टी, हॉट। डी ओ टी, डॉट। एन ओ टी, नॉट। सी ओ टी, कॉट। एल ओ टी, लॉट। जी ओ टी, गॉट। ठीक है, ऐसे हमने इसके फॉनिक साउंड बोल बोल के लिखेंगे। जैसे देखो, ओ टी ऑट, पी ओ टी पॉट, एच ओ टी हॉट, डी ओ टी डॉट, एन ओ टी नॉट, सी ओ टी कॉट, एल ओ टी लॉट, जी ओ टी गॉड। अगला है हमारा ओ डी। ओ का फॉनिक साउंड ओ है और डी का ड, तो क्या बन गया? ओ ड, ओड। ओ ड, ओड। ओ डी, ऑड। ऐसे बोलेंगे, ओ डी ऑड। पी ओ डी, पॉड। आर ओ डी, रॉड। सी ओ डी, कॉड। जी ओ डी, गॉड। एस ओ डी, सॉड। एन ओ डी, नॉट। ठीक है, इसके इतने ही बनते हैं। इसको हम बोल बोल के लिखेंगे। पी ओ डी पॉड, आर ओ डी रॉड, सी ओ डी कॉड, जी ओ डी गॉड, एस ओ डी सॉड और एन ओ डी नॉट।